अस्सलाम वालेकुम। तुसां वेदे पे हो साडा यूट्यूब चैनल ज़िमीदारा टाइम ते मैं हाँ मलिक सईद। नाज़रीन, अज असां तुहाडे नाल एक बोरिंग मशीन दा उसका तरीक़ेकार शेयर करसां कि वह किंजे काम करेंदी है। उस बाद तो दस्सियो कि वो फी बोर एक बोर दे कितने पैसे घेंदे न ते वो कितने फुट बोर करके देंदे न। तो नाज़रीन, असां मौजूद हाँ बोर वाले कोल ते बोर वाले को पता करसां कि ये कितने फिट कम करेंदी है और ये कित्थे साढ़े कोल मतलब पानी मिठा मिलता है और उस तो इलावा कौन केड़े इलाके हैं मतलब उत्थे कितने फिटा तो पानी मिलता है। तो इन्हां दे बकौल कि हार्ड एरिया वो जो पहाड़ के नज़दीक है उस एरिए तो पानी जो है 6 तो 7 फुट मिठा पानी मिलता है और जोड़ा है इस तो तले मतलब हार्ड एरिए तो तले है 30-40 किलोमीटर तले उतों इन्हें बकौल 300 तो मिठा पानी मिलता पाया है। तो इन्हों का जोड़ा मशीन वाले हैं इन्हों की मशीन काम करेंदी है 700 फुट 750 और 800 फुट भी तले बोरिंग कर सकती है। तो ये फी बोर का जो 300 350 450 तक ये बोर फी बोर दे 3 तो चाह के 40-50 हज़ार तक फी बोर की पेमेंट घेंदे। उस बाद इन्हों का यह तरीक़ाकार है कि बाकी समान ये जोड़ा बोर करवाना पे होंदा उसका होंदा है, बाकी इन्हें सिर्फ बोर करके देना होंदा है। तुसां वेखदे पे हो कि इस टाइम काम शुरू है तो ये मिठा पानी नलके जोड़ा हेक दा या सवी दा होंदा है वो कट के देंदे। वड्डे बोर भी इन्हां कोल सिस्टम है वड्डे बोरां दा ही, लेकिन इस जगह ते सिर्फ अद्धी सवे दा पूरी हेक दा पानी निकल सी। तो नाज़रीन, तुसां वेखदे पे हो ये मशीन काम अपना काम करेंदी पई है और उते वर्कर भी काम करेंदे पे हैं। ये माशाल्लाह खूबसूरत व्यूज़ एक गाँव का है। तो साढ़े यूट्यूब चैनल उत्ते सारे बिरावान तो गुजारिश है कि सारे यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब करें और गाँव दियाँ पाकिस्तान के मुख्तलिफ गाँव दियाँ खूबसूरत मनाजर असां उन्हां नाल शेयर करसां। गाँव दे उस तो बाद अस ज़मींदारा मुतलक जितने टिप्स होसन उन्हां नाल शेयर करसां कि केड़ी फसल किस मौसम में और कदा काश्त करनी चाहिए और उन्हां दा तरीक़ेकार। उस तो बाद उन्हां दी औसत एवरेज और उन्हां दे जितने भी उन्हां दे मसाइल होंदे न हर फसल दे उन्हां नाल उस उत्ते वीडियो बना के असां इस यूट्यूब चैनल उत्ते शेयर कीती वे सन। जे तुसां देदे पे हो कि इस टाइम बोर शुरू है और ये वेखो पानी काफ़ी मकदार चो प्रेशर नाल बहर आंदा पिया। इस टापे चो पानी बोर च वैंदा है ते बोर चो दूजी साइड तो दोबारा पानी बोरिंग वाली पानी रेत मिक्स हो के इस टापे च आंदी है। तो कुछ अगे जड़ा हुंदा है पानी ते थोड़ी सारी रेत और मिट्टी इस नाली के थ्रू बहर वेंदी पई है। नाज़रीन, मैं दोबारा तुहाडे रिक्वेस्ट करे सां कि सारा चैनल सब्सक्राइब करो